सविना थाना क्षेत्र के अंबा घाटी के निकट एक अनियंत्रित कार ने बाइक सवार दो युवकों को सामने से टक्कर मार दी, जिससे एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया और दूसरे युवक को मामूली चोटें आई। गंभीर रूप से घायल युवक ने सोमवार सुबह इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। जानकारी के अनुसार रंजित नट अपने दोस्त पेरूलाल के साथ 10 जून को देर शाम 8 बजे सलूम्बर जा रहा था। तभी सविना थाना क्षेत्र के अंबा घाटी पर सामने से आ रही एक अनियंत्रित कार ने दोनों युवकों को अपनी चपेट में ले लिया, जिससे रंजित गंभीर रूप से घायल हो गया और पेरूलाल को हल्की चोटें आई। दोनों युवकों को इलाज के लिए महाराणा भोपाल चिकित्सालय भर्ती करवाया, जहां पर पेरूलाल को प्राथमिक उपचार के बाद छुट्टी दे दी गई। वहीं रंजित को आईसीयू में भर्ती करवाया गया, जहां रंजित ने आज सुबह इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। सविना थाना पुलिस ने परिजनों की सूचना पर मामला दर्ज किया और शव का पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सौंपा।